Yes, students, yesterday I have discussed with you problems faced by Weimar Republic, in which we have discussed the topics related to the problems faced by Weimar Republic. We have started from the Treaty of Versailles. Then after that, we have covered economic crisis of 1923. Treaty of Versailles means various kind of harsh and humiliating clauses were imposed by the winner countries on defeated countries, and one of the country was Germany. In this chapter, we have to study in detail about the position and condition of Germany after First World War. And in these treaties or in these agreement or in these clauses, 6 billion compensation was imposed on Germany, and various coal mines and iron mines were taken by the winner countries from Germany, like Rhineland, Ruhr area, clear? And after that, economic crisis 1923, the year came in which Germany surrendered and refused to pay installments of compensation to winner countries. And then at that time, USA helped Germany by giving short-term loans at high rate of interest, because at that time, USA was the richest country of the world, and USA was lending loan to many countries. That was the biggest mistake of USA also, clear? And then we have discussed about the problem of depression. Depression in the year 1929. Depression means the situation in which loss faced by each and every sector, like agriculture, industries, banking sector was share market. And in 1929, in USA, share market collapse. Share market collapse ka matlab hota hai, share market, yani ki share ke prices suddenly itne fall ho gaye that people, they started to withdraw money from the banks. लोगों ने क्या किया, अपनी जो भी उनकी सेविंग्स होती हैं यूएस बैंक्स में, यानी कि यूएस के लोगों ने अपने बैंक्स में जो भी सेविंग्स थी उनको विड्रॉ करवाना शुरू कर दिया. नाउ यूएसए नीडेड मनी फॉर दैट, तो यूएसए बैंक्स ने यूएस गवर्नमेंट को इस चीज के लिए प्रेशराइज किया दैट वट एवर द अमाउंट दैट इज लैंडिंग टू द अदर कंट्रीज दैट शुड बी टेकन बैक. ठीक है, और यूएसए ने क्या किया, फिर जिन कंट्रीज को लोन दिया हुआ था उन कंट्रीज को डेडलाइन दी. And in this way, all the countries, they had to pay the main amount, principal amount of loan to the USA. Then, effect of depression on Germany. अब इसका जो impact था वो Germany पे क्या पड़ा? अब Germany को भी सारी loan की installments USA को वापस करनी थी. And at that time, near about 1930 and 1931, फिर 1932, ये continue years ऐसे थे जिन years में Germany, यानी कि वाइमर रिपब्लिक वॉज नॉट एबल टू कॉन्सेंट्रेट ऑन एग्रीकल्चर एंड इंडस्ट्रियल सेक्टर. फूड शॉर्टेज, सारी इकोनॉमिक कंडीशन हमने इसमें बतानी है दैट कंट्री में क्या थी, फूड शॉर्टेज थी, प्राइजेस वर वेरी हाई. ठीक है, जब भी आपको कोई भी ऐसा क्वेश्चन आए ना इकोनॉमिक फैक्टर्स, तो ये मेन प्रॉब्लम आपने बतानी है इसमें कि प्राइजेस वर वेरी हाई एंड अनएम्प्लॉयमेंट प्रॉब्लम वॉज देयर. पीपल दे वॉन्टेड टू वर्क बट दे वर नॉट गेटिंग वर्क. Government was not giving any kind of employment facilities to the people. Clear? इसके बाद फिर हमने बताना है that during this time, Nazi party or Hitler, the personality of Hitler or the promises made by Hitler or manifesto of his party, यानी कि जो उसकी party का manifesto था, that attracted people during that particular time period. तो यहां से फिर हमने क्या पढ़ना है अब आगे, राइज टू पावर. हिटलर जो है वो पावर में कैसे आया, उसकी पॉपुलरिटी कैसे हुई, नाजी क्या था, नाजी पार्टी क्या थी, नाजिज्म क्या था, तो ऑल दैट वी विल स्टडी. एनी डाउट वट एवर वी हैव डिस्कस्ड यस्टरडे, एनी डाउट, देन आई विल स्टार्ट फर्दर. थैंक यू गुशान, ईशानी. वी हैव कवर्ड फर्स्ट टॉपिक, प्रॉब्लम्स फेस्ड बाय वाइमर रिपब्लिक. ठीक है, नाउ वी विल डू सेकेंड, that is Hitler's rise to power or popularity. अब दोनों को हम equal मानते हैं, Hitler's rise to power और popularity of Nazism same, because Hitler के मन में जो था वो Nazi party की ideology थी, और जो Nazi party थी, जो Nazi जो है उसकी ideology थी, वही Hitler सोचता था. ठीक है, तो ultimately हमने इसमें बताना है कि Nazi party की popularity ही Hitler के कारण हुई,
उसकी डायनेमिक पर्सनैलिटी के कारण हुई, ठीक है, और हिटलर की पॉपुलैरिटी वो कैसे पावर में आया, वन एंड द सेम थिंग, ठीक है. सो यू कैन राइट ऑल द पॉइंट्स रिलेटेड टू दैट, बट बिफोर दैट व्हेनेवर द टॉपिक वी हैव टू राइट, इफ लाइक क्वेश्चन इज ऑफ हिटलर्स राइज टू पावर, तो सबसे पहले हमने इससे पहले का टाइम बताना है. राइज टू पावर का मतलब होता है पॉपुलैरिटी के पीछे के रीजन क्या थे. तो हमने जो पिछला टॉपिक किया है उन्हीं के कुछ पॉइंट्स को हम इसमें आगे बताते हैं, ठीक है. नंबर वन, यानी कि हिटलर पावर में आया उसके पीछे कौन कौन से रीजंस थे, है ना, तो वो पहले बताएंगे. उसके बाद फिर हिटलर की पर्सनैलिटी, फिर हमने उसकी पर्सनैलिटी के बारे में बताना है, ठीक है. नाजीज्म बिकेम पॉपुलर नियर अबाउट 1930, यानी कि नाजी पार्टी जो थी नियर अबाउट 1930 के बाद जो इसकी पॉपुलैरिटी हुई, डिप्रेशन के टाइम पीरियड 1929-1930, ठीक है. तो इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में, इससे पहले का थोड़ा सा हमने बताना है कि क्यों हिटलर को लोगों ने या क्यों नाजी पार्टी को लोगों ने पसंद किया. नंबर वन, पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी. पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी में हमने वाइमर रिपब्लिक का ही डिफेक्ट्स बताने हैं, जो कि हमने पहले टॉपिक में किए हैं, ठीक है. ड्यू टू डिफेक्ट्स ऑफ वाइमर रिपब्लिक कॉन्स्टिट्यूशन, पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी वॉज फेस्ड इन द जर्मनी. और जब किसी कंट्री में पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी होती है तो लीडर्स कीप ऑन चेंजिंग, ठीक है. 20 times गवर्नमेंट चेंज, आपने ये बताना है 20 times गवर्नमेंट चेंज. बिकॉज कोलिजन गवर्नमेंट वॉज देयर एंड नो पर्टिकुलर यू कैन से रिस्पॉन्सिबिलिटी. लाइक अगर एक पर्टिकुलर मेजोरिटी पार्टी होती तो वो शायद कंट्री की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेती, या एक लीडर जो है वो पार्टी का, जिसमें कहते हैं कि मेन पार्टी का, जिसमें कहते हैं कि प्रमोट करता है जो, तो वो अगर रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता तो शायद कंट्री को डिवेलप करती. बट प्रॉब्लम क्या थी पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी का, मतलब एक तो कोलिजन गवर्नमेंट थी, वो सारे डिफेक्ट्स आपने इसे बता देने. फिर आपने थोड़ा सा ये बताओगे आर्टिकल 48 को मिसयूज किया गया. आर्टिकल 48 मिसयूज किया गया बाय इम्पोजिंग एमरजेंसी अगेन एंड अगेन. एंड जब एमरजेंसी लगती है तो लोगों के जो राइट्स होते हैं, सिविल राइट्स, वर टेकन बैक. तो ये आपने पॉइंट्स बताना है कि हिटलर के राइज, यानी कि हिटलर को लोगों ने क्यों वोट किया, उसके पीछे के रीजन क्या थे. बिकॉज पीपल दे वर फेड अप फ्रॉम द डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट. एंड इन जर्मनी पॉलिटिकल सिचुएशन क्या थी, हमने वो बतानी है, क्योंकि हम पॉलिटिकल लेवल पे बता रहे हैं कि हिटलर को वोट क्यों दिया गया. तो हमने बताना है पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी क्यों हुई. नंबर वन, डिफेक्ट्स ऑफ वाइमर कॉन्स्टिट्यूशन वर देयर. डिफेक्ट्स का मतलब क्या होता है, एक तो वैसे ही आर्टिकल 48 को बार बार लगाया गया. प्रेसिडेंट कितने टाइम आर्टिकल 48 को लगाकर एमरजेंसी इम्पोज कर देते थे, और जब एमरजेंसी लग जाती थी कंट्री में तो लोगों के जो राइट्स होते हैं दीज वर सस्पेंडेड. तो ऑटोमेटिकली लोगों को डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट का क्या फायदा हुआ. सेकंड, फिर हमने बताना है ड्यू टू कोलिजन गवर्नमेंट डेप्यूटीज और मिनिस्टर्स दे कीप ऑन फाइटिंग विद ईच अदर. एक यूनैनिमस डिसीजन कभी वो नहीं ले पाते थे रिगार्डिंग कंट्री. ऑलरेडी इकोनॉमिक कंडीशन वॉज वर्स्ट इन द कंट्री, एंड कोई एक या एक पार्टी या एक पर्सन कंट्री की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने को रेडी नहीं था. सो दैट्स वाई मैनी टाइम्स गवर्नमेंट चेंज, 20 times गवर्नमेंट चेंज. यानी कि फर्स्ट 1918 से लेकर 1930 तक कितनी बारी गवर्नमेंट चेंज हो चुकी थी. और इसीलिए पीपल लॉस्ट कॉन्फिडेंस, लोगों का कॉन्फिडेंस जो था वो वाइमर रिपब्लिक या डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट से उनका कॉन्फिडेंस जो था, ठीक है, वो लॉस्ट हो गया. उसके बाद फिर हमने बताना है नेक्स्ट टर्म्स, पीस ट्रीटी की जो टर्म्स है वो आप बता दो. टर्म्स ऑफ ट्रीटी, टर्म्स ऑफ ट्रीटी वर हार्श एंड ह्यूमिलिएटिंग. तो ये वही बताओगे आप दैट वाइमर रिपब्लिक जो रिप्रेजेंटेटिव थे या डेलीगेट्स थे, दे वर कॉल्ड नवंबर क्रिमिनल्स बिकॉज दे साइंड द ट्रीटी. एंड दैट्स व्हाई व्हेन दे केम बैक द पीपल ऑफ जर्मनी दे नेवर वेलकम देम. एंड उनके माइंड में वाइमर रिपब्लिक के लिए शुरू से ही, यानी कि स्टार्टिंग से ही जो थी वो हेट्रेड थी. यानी कि जिसे हम कहते हैं ना कि डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट अपना फर्स्ट इम्प्रेशन इज द लास्ट इम्प्रेशन,
वो फर्स्ट इंप्रेशन ही लोगों पे उन्होंने ऐसा बना लिया कि उनको नवंबर क्रिमिनल्स कहा गया, और उन्होंने ट्रिटी जो थी पीस ट्रिटी वर्सा की उसको साइन किया और अल्टीमेटली इंटरनेशनल लेवल के ऊपर अपनी कंट्री को झुका दी। एक तो वैसे ही कंट्री हारी हुई थी और इंटरनेशनल लेवल के ऊपर अपनी कंट्री को झुका देना, इट मीन्स लोगों ने यानी कि वाइमर रिपब्लिक को प्रॉपरली वेलकम नहीं किया। ठीक है, फिर इसमें थर्ड, फिर आप बता सकते हो वो जो हमने पिछले टॉपिक में किया है, इकोनॉमिक क्राइसिस ऑफ 1923 एंड प्रॉब्लम ऑफ डिप्रेशन 1929। ठीक है, फिर आपने बताना है दैट इन जर्मनी गवर्नमेंट वॉज ऑल्सो फेसिंग इकोनॉमिक क्राइसिस ऑफ 1923। फिर आपने बताना है मार्क की जो वैल्यू थी दैट फेल डाउन एंड ड्यू टू दिस गवर्नमेंट जर्मनी गवर्नमेंट वॉज नॉट एबल टू पे कंपनसेशन एंड दे हैड टू टेक लोन फ्रॉम द यूएस। देन डिप्रेशन का बताओगे दैट इन 1929 यूएसए गेव डेडलाइंस टू जर्मनी एंड दे हैड टू रीपे ऑल द इंस्टॉलमेंट्स। सो एट दैट टाइम इन जर्मनी इफेक्ट ऑफ डिप्रेशन कैन बी सीन एंड फैक्ट्री शट डाउन, अनएम्प्लॉयमेंट वॉज ऑन लार्ज स्केल, पॉवर्टी वॉज देयर। इस कंडीशन में कैसे नाजी पार्टी प्रोमिसेस, यानी कि इलेक्शंस हुए, इलेक्शंस का मतलब इलेक्शंस होते थे, तो इन इलेक्शंस में कैसे नाजी जो है या हिटलर की जो है वो एंट्री हुई, वो हमने अब नेक्स्ट बताना है। पॉलिटिकल करियर ऑफ हिटलर, पॉलिटिकल करियर ऑफ हिटलर। अब इसमें हमने सारी हिटलर की उसका चाइल्डहुड और उसका पॉलिटिकल करियर, ठीक है, वो हमने सारा बताना है, उसका किस तरह से उसने इलेक्शंस में नंबर ऑफ वोट्स, ठीक है, वो सारा हमने बताना है इसमें। अब सबसे पहले आप याद रखो दैट हिटलर का जो बर्थ है वो कहां पे हुआ, 1889 बर्थ हुआ, 1889 प्लेस ऑफ बर्थ, उसका बर्थ कहां पे हुआ, ऑस्ट्रिया, देन ही शिफ्टेड टू जर्मनी, ठीक है। एंड चाइल्डहुड, उसका जो चाइल्डहुड था एक्सट्रीम पॉवर्टी, ही स्पेंट हिज चाइल्डहुड इन एक्सट्रीम पॉवर्टी, ठीक है। एंड ड्यूरिंग फर्स्ट वर्ल्ड वॉर ही वॉज अ सोल्जर फ्रॉम जर्मनी, यानी कि जर्मनी जिस टाइम पीरियड में फर्स्ट वर्ल्ड वॉर चल रही थी उस टाइम पीरियड में वो एक सोल्जर था जर्मनी की तरफ से। एंड व्हेन फर्स्ट वर्ल्ड, इन द फर्स्ट वर्ल्ड वॉर जर्मनी वॉज डिफीटेड, द यू कैन से इम्पैक्ट ऑफ डिफीट ऑफ जर्मनी हैड अ लास्ट इंप्रेशन ऑन द माइंड ऑफ हिटलर। अब इसका जो इम्प्रेशन है वो हिटलर के माइंड में इतना ज्यादा हुआ, और जब उसने वाइमर रिपब्लिक की टर्म्स ऑफ ट्रिटी जो थी या फिर इकोनॉमिक क्राइसिस या ये सारा जो है वो खुद स्टडी कर रहा था, तो इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में उसने क्या किया, मतलब आफ्टर द वॉर, जब वॉर खत्म हो गई, ही ज्वाइन पॉलिटिक्स, उसने पॉलिटिकल पार्टीज को ज्वाइन किया। सबसे पहले उसने जिस पार्टी को ज्वाइन किया उसका नाम क्या था, जर्मन वर्कर्स पार्टी, जर्मन वर्कर्स पार्टी। जब वो इस पार्टी में आया तो उसने इस पार्टी में अपनी एक ऐसी इंपॉर्टेंट पोजीशन बनाई कि लोग उसको फॉलो करने लगे, यानी कि अब खुद सोचो एक फॉलोअर जो है वही आगे पार्टी को लीड करने लगे, ठीक है, यानी कि अपनी कैपेबिलिटीज, अपनी स्पीचेस या अपने हार्डवर्क से, ठीक है। तो इसके बाद उसने क्या किया, पार्टी को रीनेम किया और इसके आगे दो वर्ड्स ऐड कर दिए, नेशनलिस्ट नेशनल सोशलिस्ट, जर्मन वर्कर्स पार्टी, नेशनल सोशलिस्ट सोशलिस्ट जर्मन वर्कर्स पार्टी, यानी सोशलिस्ट, सोशलिज्म, सोसाइटी का वेलफेयर, ऐसी पार्टी जो सोसाइटी का वेलफेयर चाहती, ठीक है, जो कि प्राइवेटाइजेशन को खत्म करना चाहते थे या फिर लोगों को, यानी कि ऐसे कंट्री जहां पर जितने भी मींस ऑफ प्रोडक्शन है वो सारे गवर्नमेंट कंट्रोल में हैं, ठीक है। इसके बाद फिर उसने क्या किया, बाद में इसी पार्टी का नाम रीचेंज कर दिया नाजी, इसी पार्टी का नाम जो है वो रीचेंज किया नाजी पार्टी, ठीक है। और इसके अलावा भी जब इलेक्शंस हुए 1928, मतलब आप खुद सोचो कि डिप्रेशन से पहले 1928 में कंट्री में इलेक्शंस हुए थे और उस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में नाजी को सिर्फ वोट मिले 2.6%, ठीक है,
जब 1928 में इलेक्शंस हुए तो उस टाइम पीरियड में इस पार्टी को सिर्फ वोट्स मिले 2.6%। और उसके बाद वैसे तो इलेक्शंस 5 ईयर्स के बाद होते, मैंने आपको बताया, लेकिन इंस्टेबिलिटी के कारण गवर्नमेंट जब चेंज होती रहती थी, इमरजेंसी डिक्लेयर होती थी, तो फिर से इलेक्शंस कंडक्ट करवाते थे। तो उसके बाद इलेक्शंस हुए 1932, 28 से 29, 29 से 30, 30 से 31, 31 से 32, ठीक है, इलेक्शंस हुए डिप्रेशन के बाद। ये जो टाइम था, इस टाइम तक जर्मनी ने डिप्रेशन की प्रॉब्लम को झेल चुका था, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में जब लोगों ने वाइमर रिपब्लिक के ऊपर से पूरा अपना कॉन्फिडेंस जो है वो खो दिया, तो ऐसे में उन्होंने नाजी पार्टी के ऊपर फेथ किया। वो नाजी पार्टी को एक चांस देना चाहते थे, और इससे पहले किसी भी पार्टी को इतने परसेंट वोट्स नहीं मिले थे जो नाजी पार्टी को मिले, ठीक है। इट हैड बिकम द लार्जेस्ट पार्टी विथ 37% वोट्स टू नाजी, ठीक है। कंपेयर करोगे 1928 में 2.6% वोट्स मिले, और उसके बाद इन बिटवीन डिप्रेशन की प्रॉब्लम आई, और उसके बाद 1932 में कितने परसेंट मिले नाजी पार्टी जो कि हिटलर के द्वारा लीड की थी, देन 37%, ठीक है। तो ये दैट वाज द फर्स्ट टाइम कि किसी पार्टी को इतने परसेंट वोट्स जो है वो मिले। तो ऑटोमेटिकली पार्टी का नाम हुआ, लीडर का नाम हुआ, और लोगों ने हिटलर को चांस दिया, पार्टी को चांस दिया, ताकि जो वाइमर रिपब्लिक नहीं कर पाई, वाइमर रिपब्लिक में जो छोटी छोटी पार्टी थी वो नहीं कर पाई, शायद वो नाजी पार्टी करके दिखाए जो उन्होंने प्रोमिसेस किए थे, ठीक है। अब इसके बाद ये सारा हमने बताना है पॉलिटिकल करियर, यहाँ तक हमने बताया, क्योंकि हमने राइस बता रहे कि किस तरह से उसकी पॉलिटिक्स में एंट्री हुई थी। देन अब हमने बताना है उसके फीचर्स, हिटलर की पर्सनैलिटी के फीचर्स क्या। इसी के साथ ही फिफ्थ पॉइंट में ही आप बताओगे, या फिर इन पॉइंट्स को अलग अलग भी बता सकते हो। पर्सनैलिटी, क्यों लोग हिटलर की तरफ अट्रैक्ट हुए थे। लीडर, मेन एक पार्टी का लीडर जो है वो भी पार्टी को जो है वो पूरा पॉपुलराइज करता है, तो उसकी डायनेमिक पर्सनैलिटी, डायनेमिक पर्सनैलिटी ऑफ हिटलर, इसमें हमने क्या बताना है सारा, दैट पावरफुल स्पीकर। सबसे पहले हमने बताना है कि लीडर स्पीकर होना चाहिए तो ही लोग उसको सुनेंगे, तो ही वॉज वेरी पावरफुल स्पीकर, ठीक है। प्रॉमिस टू गिव फुल एम्प्लॉयमेंट, हिटलर ने क्या प्रॉमिस किया कि अगर उसकी पार्टी पावर में आएगी तो ही विल गिव फुल एम्प्लॉयमेंट। ऐसा हो सकता था, तो लोगों को ये मिरेकल लगा, और दैट्स व्हाई दे वर फैसिनेटेड। उसने ये कहा कि अगर उसकी पार्टी की गवर्नमेंट बनेगी तो ही विल प्रोवाइड फुल एम्प्लॉयमेंट, सेफ फ्यूचर, ठीक है। और उसने क्या किया, न्यू स्टाइल ऑफ पॉलिटिक्स। न्यू स्टाइल में हमें क्या बताना है कि लोग दूर दूर से उसको देखने आते थे, न्यू स्टाइल ऑफ पॉलिटिक्स। वो सोल्जर पहले था, तो उसने क्या किया, अपनी पॉलिटिकल पार्टीज के लीडर्स को ही एक सोल्जर जो है उसमें एक गेटअप में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। जब भी रैलीज होती थी, जब भी लोग हिटलर की स्पीचेस को सुनने आते थे, ठीक है, तो मास, मास का मतलब होता है लार्ज नंबर ऑफ पीपल, रैलीज वर ऑर्गेनाइज्ड ऑन द लार्ज स्केल, ठीक है, ड्रम बीट्स के साथ। जब भी रैलीज में हिटलर आता था तो वो ड्रम बीट्स के साथ, जैसे सोल्जर्स जो बैंड होता है, तो इस तरह से उसकी एंट्री होती थी। उसका बैनर बहुत पॉपुलराइज हुआ, रेड बैनर, उसके ऊपर सिंबल, रेड बैनर के ऊपर सिंबल क्या था, स्वास्तिक, जैसे हमारी कंट्री में लॉर्ड गणेशा का सिंबल है, ठीक है, दैट वाज अ सिंबल ऑफ हिज पार्टी, दैट इज कोइंसिडेंस, ठीक है। स्वास्तिक, उसकी जो पार्टी का सिंबल क्या था, स्वास्तिक रेड बैनर के ऊपर, तो दैट बिकेम वेरी पॉपुलर, ठीक है। इसके बाद जब भी नाजी पार्टी के जो लीडर्स थे, या नाजी जब भी रैलीज या जब भी मार्केट्स में या कहीं भी जो जहां पे उनकी स्पीचेस होती थी, तो जब उनकी एंट्री होती थी तो क्लैपिंग स्टाइल, न्यू स्टाइल ऑफ क्लैपिंग, क्लैपिंग का स्टाइल जो है वो बिल्कुल टोटली ड्रम बीट्स के साथ होता था, ठीक है। एंड इस तरह से उसकी पॉपुलैरिटी के कारण लोग दूर दूर से उसकी मैसिव रैलीज को देखने आते थे, दैट वॉज अ फैसिनेटेड चार्म, एक अलग तरह से जिसे हम कहते हैं कि उसने लोगों को अट्रैक्ट किया।
एंड लोगों ने उसको सेवियर, सेवियर का मतलब होता है मसीहा, जो शायद कंट्री किसी को बचाता है, सर्वाइवर जो खुद होते हैं, सेवियर का मतलब होता है जो बाकियों को बचाते हैं, सेवियर ऑफ जर्मन पीपल। ठीक है, तो ये उसकी पर्सनैलिटी के सारे फैक्टर्स फीचर्स आपने बताने हैं कि हाउ हिटलर्स राइज टू पावर और पॉपुलैरिटी ऑफ नाजिज्म, नाजिज्म की पॉपुलैरिटी ड्यूरिंग 1930, फिर आपने इलेक्शन का रिजल्ट्स बताने हैं। यहाँ तक आपने बताना है सारा कि पॉजिटिव, पॉजिटिव मीन्स आपने सारे इसकी प्रेज, यानी कि पार्टी की प्रेज या हिटलर की प्रेज, क्योंकि अभी तक वर्ल्ड में या इवन जर्मनी में भी लोगों को हिटलर की जो ट्रू पिक्चर या ट्रू फेस था उसके बारे में नहीं पता था। ठीक है, तो उसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट जो है फिर हम पढ़ेंगे कि किस तरह से हिटलर जो है उसने डेमोक्रेसी को डिस्ट्रक्ट किया और डिक्टेटरशिप एस्टेब्लिश की। ठीक है, यहां तक कोई डाउट? यू वांट टू आस्क समथिंग? यस, यू वांट टू आस्क एनी डाउट? इफ यू हैव यू कैन आस्क। गुरशान, थैंक यू। ईशानी, दीपाली, थैंक यू बेटा। एनी डाउट? यस। अब इसके बाद हम पढ़ेंगे टू फेस ऑफ हिटलर, कि हिटलर ने अपना टू फेस कैसे दिखाया आफ्टर कमिंग इनटू पावर, एंड आल्सो पीपल बिकेम सरप्राइज्ड, लोग भी सरप्राइज हो गए कि जिसको उन्होंने एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट जो है जिसमें हिटलर को उन्होंने वोट्स दिए, उन्हीं में से किस तरह से उसने कम्युनिटीज के साथ डिस्क्रिमिनेशन किया। तो दिस टॉपिक इज डिस्ट्रक्शन ऑफ डेमोक्रेसी, डिस्ट्रक्शन ऑफ डेमोक्रेसी। उसने किस तरह से डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट जो है चेंज कर दिया, कॉन्स्टिट्यूशन का पैटर्न चेंज कर दिया, एंड एस्टैब्लिश डिक्टेटरशिप, एस्टैब्लिश डिक्टेटरशिप गवर्नमेंट। क्या फर्क होता है? डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट इज द गवर्नमेंट ऑफ द पीपल, फॉर द पीपल, बाय द पीपल। एंड डिक्टेटरशिप फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट क्या होती है? इन विच ओनली वन पर्सन रूल द कंट्री, ऑल द पावर्स आर इन द वन हैंड और इन सम ऑफ द ग्रुप। बट यहाँ पे जब हम जर्मनी की डिक्टेटरशिप पढ़ते हैं तो ऑल द पावर्स वर इन द हैंड्स ऑफ हिटलर। क्लियर? तो अब हमने पढ़ना है नंबर वन, 1932 के बाद, आफ्टर, तो हमेशा याद रखो। अब हमने कई बच्चे इसमें क्या करते हैं, डिस्ट्रक्शन ऑफ डेमोक्रेसी में ना पीछे वाले पॉइंट्स, लाइक अगर सपोज आप इसमें वो पिछले वाले सारे पॉइंट्स लिखोगे ना, सपोज अगर कोई बच्चा ये पॉइंट्स लिखता है, इकोनॉमिक क्राइसिस, डिप्रेशन, ट्रिटी ऑफ वर्सायल्स, तो दैट विल नॉट बी कंसिडर्ड। ठीक है, वो तो हिटलर से रिलेटेड ही नहीं है। हमने इसमें बताना है हिटलर के एक्ट्स आफ्टर 1932। तो जब भी कोई क्वेश्चन आपने करना होता है ना, पहले अपने माइंड में रखो कि मैंने उस क्वेश्चन को ईयर वाइज कहाँ से लेकर कहाँ तक एंड करना है और उसके हिंट्स मैंने कौन कौन से लिखे। ठीक है, तो यहाँ पे आपको टॉपिक क्या है, डिस्ट्रक्शन ऑफ डेमोक्रेसी, कि हाउ हिटलर ही डिस्ट्रक्टेड, कैसे उसने डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर को खत्म किया और कंट्री में डिक्टेटर रूल एस्टैब्लिश किया। तो ये ऑब्वियसली आप लिखोगे आफ्टर इलेक्शंस, 1932 के बाद जो इलेक्शंस हुए। ठीक है, तो इसमें आपने सारा बताना है कौन से एक्ट्स, एक्ट्स का मतलब होता है कि कौन सा लॉ, किस लॉ को बनाने के बाद उसने कंट्री में डेमोक्रेसी सिस्टम को खत्म करके डिक्टेटरशिप गवर्नमेंट स्टार्ट की थी, और उस एक्ट को क्या बोलते हैं, फायर डेक्री, फायर डेक्री। और डेक्री का मतलब क्या होता है, ऑर्डर, जो गवर्नमेंट ऑर्डर निकालती है। जैसे मैंने कल आपको बताया था वर्किंग ऑफ इंस्टीट्यूशंस में ऑफिस मेमोरेंडम, जब हमारी कंट्री की गवर्नमेंट ने डिपार्टमेंट ऑफ पर्सनल एंड पेंशन ग्रीवांसेस जो थे उन्होंने एक ऑर्डर निकाला 13 अगस्त रिलेटेड टू SCBC, तो दैट वॉज अ ऑर्डर। सेम ऐसे ही हिटलर ने भी एक ऑर्डर पास किया, फायर डेक्री। क्या था ये ऑर्डर? इसके लिए आपने थोड़ा सा ये बताना है, व्हेन इन इलेक्शंस 1932 हिटलर एंड हिज पार्टी वन विद द मैक्सिमम नंबर ऑफ वोट्स, दीज वर 37%।
पहले ये रेफरेंस दोगे, क्योंकि आपने इसमें थोड़ा सा ये बताना है कि हिटलर जब पावर में आया तो क्या उसके पास, क्या उसका जो मेन फर्स्ट फीचर था, दैट ही वन विद द मैक्सिमम मेजोरिटी, उसके पास मेजोरिटी थी 37% वोट्स, ठीक है। तो इसीलिए 30th जनवरी 1933 उस टाइम में प्रेसिडेंट कौन थे कंट्री के, कंट्री के प्रेसिडेंट कौन थे, प्रेसिडेंट हिंडेनबर्ग, ठीक है, कंट्री के प्रेसिडेंट थे प्रेसिडेंट हिंडेनबर्ग। ही ऑफर्ड पोस्ट ऑफ चांसलर, जैसे हम कहते हैं ना हमारी कंट्री में प्रेसिडेंट एंड प्राइम मिनिस्टर, जैसे प्राइम मिनिस्टर की पोस्ट, तो प्रेसिडेंट से नीचे है ना, नंबर वन पे प्रेसिडेंट, नंबर टू पे प्राइम मिनिस्टर, ऐसे ही 30th जनवरी 1933, ठीक है, प्रेसिडेंट हिंडेनबर्ग उस टाइम में जर्मनी के प्रेसिडेंट थे, उन्होंने हिटलर को किस पोस्ट के लिए इनवाइट किया, पोस्ट ऑफ चांसलरशिप, हाईएस्ट पोजीशन। हाईएस्ट पोजीशन का मतलब होता है कैबिनेट की हाईएस्ट पोजीशन, जैसे अगर अपनी कंट्री की बात करें तो हमारी कंट्री में प्राइम मिनिस्टर की पोस्ट है ना, ऐसे। तो 30th जनवरी 1933 हिंडेनबर्ग ही इन्वाइटेड हिटलर टू बिकम द चांसलर ऑफ द जर्मनी, लेकिन हिटलर नंबर टू से सेटिस्फाई नहीं था एंड ही वॉन्टेड मोर, यानी कि वो खुद कंट्री को कंट्रोल करना चाहता, ठीक है। और इसके लिए हम कहते हैं कि एक इम्पॉर्टेंट डेट है 28 फरवरी 1933, ये इम्पोर्टेंट डेट आपने याद रखनी है, ठीक है। अब इसमें क्या हुआ, 28 फरवरी 1933 हिटलर जो था, ये एक इम्पोर्टेंट डेट क्यों है, क्योंकि जब हिंडेनबर्ग ने हिटलर को चांसलर बनने के लिए इनवाइट किया तो हिटलर चांसलर बना, लेकिन ही वॉज नॉट सेटिस्फाइड विद द सेकंड पोजीशन, ही वॉन्टेड टू कम एट टॉप, टॉप पोजीशन चाहता था। एंड फायर ब्रोक आउट इन द पार्लियामेंट, यानी कि जब पार्लियामेंट की मीटिंग होती है ना, उनकी राइक्सटैग, उनकी पार्लियामेंट का नाम क्या था, राइक्सटैग। तो पार्लियामेंट में क्या हुआ, अचानक से हम कहते हैं कि जब लोगों की मीटिंग हो रही थी और इस मीटिंग में क्या हुआ, प्रेसिडेंट हिंडेनबर्ग की डेथ हो गई। तो अब दैट वाज अ प्लान्ड और नॉट प्लान्ड, दैट वाजंट प्रूव, ये प्रूव नहीं हो पाया, दैट वाज जस्ट अ फायर इंसिडेंट और एक्सीडेंट। तो ये क्या प्रूव हुआ कि वो एक्सीडेंट था, तो शायद मे बी इसमें हिटलर का हाथ हो या नाजी पार्टी का हाथ हो सकता है। अब हिटलर ने क्या किया, ही टुक द एडवांटेज ऑफ दिस कंडीशन, उसने इस कंडीशन का फायदा लिया, कंट्री की टॉप पोजीशन पे कोई नहीं, अब ऐसे में उसने क्या, ऑल द पावर्स वर इन द हैंड्स ऑफ हिटलर नाउ, बिकॉज ही वाज एट द सेकंड नंबर, डिसीजन मेकिंग पावर्स, कैबिनेट का मेन हेड था, तो उसने क्या किया, कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज किया, और कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज करके उसने एक फायर ऑर्डर, फायर ऑर्डर का मतलब होता है कि 28 फरवरी 1933 फायर डेक्री उसने पास की, फायर डेक्री मतलब सस्पेंडेड सिविल राइट्स, यानी कि कंट्री में एमरजेंसी लगा दी, और क्योंकि उसको पता है कि अगर वो कुछ भी करेगा, ठीक है, तो लोग उसको अपोज करेंगे, क्योंकि डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट थी, और इसीलिए लोगों का मुंह बंद करने के लिए उसने क्या किया, सस्पेंडेड सिविल राइट्स, उसने क्या किया कंट्री में सिविल राइट्स को, ये दैट वाज द फर्स्ट स्टेप ऑफ डिस्ट्रक्शन ऑफ डेमोक्रेसी, ये स्टेप बाय स्टेप उसने किया, उसने इसको बहुत प्लानिंग से लोगों के सामने प्रेजेंट किया कि ड्यू टू फायर इंसिडेंट, ड्यू टू द डेथ ऑफ द प्रेसिडेंट हिंडेनबर्ग, ही प्लान्ड टू कन्वर्ट द कंट्री फ्रॉम डेमोक्रेटिक टू डिक्टेटरशिप, ठीक है। उसने फर्स्ट स्टेप क्या लिया, 28 फरवरी 1933 को उसने सबसे पहले कंट्री में एमरजेंसी लगाई, एमरजेंसी लगाकर फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन टेकन अवे, यानी कि लोगों की जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन होती है, जो लोग प्रोटेस्ट कर सकते हैं, गवर्नमेंट के अगेंस्ट बोल सकते हैं, दैट वॉज टेकन बैक, लोगों के जो राइट्स थे, ठीक है, असेंबली, यानी कि जिसमें लोग गवर्नमेंट के अगेंस्ट कुछ बोल नहीं सकते, असेंबली नहीं कर सकते, एसोसिएशंस नहीं बना सकते, ठीक है, और इस तरह से जो वाइमर रिपब्लिक ने लोगों को ये राइट्स दिए थे, दीज राइट्स वर टेकन बैक, ठीक है। और इस तरह से हिटलर ने फर्स्ट फायर डेक्री पास करके कंट्री की डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर को डिक्टेटरशिप में कन्वर्ट किया, ठीक है। फिर सेकेंड डेट आई एनेबलिंग एक्ट, फायर डेक्री फर्स्ट स्टेप, सेकेंड स्टेप क्या था, एनेबलिंग एक्ट। कुछ दो तीन दिनों के बाद ही
अब ये देखो 28 फरवरी को फायर डेक्री पास की एंड 3 मार्च 1933 एनेबलिंग एक्ट, ये एक इंपॉर्टेंट डेट है 3 मार्च 1933। क्या किया उसने, ही पास्ड एनेबलिंग एक्ट। क्या है, क्या होता है एनेबलिंग एक्ट का मतलब, एनेबल, एनेबल करना मतलब कंट्री की डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर को एनेबल करके क्या कर देना, डिक्टेटरशिप में कन्वर्ट कर देना, इसको बोलते हैं एनेबलिंग एक्ट। ठीक है, सो 28 फरवरी को फायर डेक्री किया, दो तीन दिन में उसने फायर, जितना भी लोगों के फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन या जो भी लोगों के राइट्स थे, एमरजेंसी लगाकर उनको वापस ले लिया ताकि लोग रिवोल्ट ना कर पाए गवर्नमेंट के अगेंस्ट। अब उसने क्या किया, उसका सेकेंड स्टेप क्या था, 3 मार्च 1933 कॉन्स्टिट्यूशन में मेजर चेंज कर दिया, बिकॉज एट दैट टाइम ही वॉज एट द टॉप। ठीक है, और जितने भी कैबिनेट मिनिस्टर थे वो सारे उसकी पार्टी के ही थे, नाजी पार्टी के थे, बिकॉज मेजोरिटी पार्टी थी, और मेजोरिटी पार्टी होती है तो ऑटोमेटिकली लोग अपने लीडर की ही बात सुनेंगे और इस तरह से वोटिंग करवाएगी, और उस वोटिंग में उसने एक्ट पास करवाया, कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज कर दिया कि नाउ द जर्मनी will not be democratic form of government, they have adopted dictatorship form of government, and उसने क्या किया, country का जो structure था, he changed the structure, ठीक है, इस act ने क्या किया, establish dictatorship in the country, establish dictatorship, in the country, ये था उसका सेकंड स्टेप। ठीक है, तो फर्स्ट हमने क्या बताना है, फायर डेक्री 28 फरवरी 1933, सेकंड हमने क्या बताना है 3 मार्च 1933 एनेबलिंग एक्ट, और इस एक्ट के बाद कंट्री में जितनी भी पावर्स थी वो सारी किसके बाद पास आ गई, हिटलर के पास। हिटलर कोई भी डेक्री पास करके, कोई भी ऑर्डर पास करके, पार्लियामेंट, जो पार्लियामेंट थी, जितने भी डेप्यूटीज थे उन, या जितने भी कैबिनेट मिनिस्टर्स थे, उनको कंट्रोल कर सकता। ठीक है, और इस तरह से अब एक साल में ही, यानी कि 1932 से लेकर 1933 में ही लोगों को हिटलर का रियल फेस जो है वो नजर आने लगा। ठीक है, इसके बाद ये तो था सारा फायर डेक्री, और उसके बाद था एनेबलिंग एक्ट। इन बिटवीन लोग उसके अगेंस्ट किसी भी तरह से कॉन्स्पिरेसी ना करें, चाहे उसकी पार्लियामेंट के मेंबर्स या उसके अपनी ही पार्टी के मेंबर या ऑपोजिशन पार्टी, क्योंकि ऑपोजिशन पार्टी उस टाइम अपोज कर रहे थे। ठीक है, इसके लिए उसने क्या किया, कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स जो हैं वो एस्टैब्लिश। कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स का मतलब क्या होता है, ऐसे लोग, पॉलिटिकल ओपोनेंट्स जो हिटलर को या नाजी पार्टी को अपोज करते थे। ठीक है, कौन कौन से, कम्युनिस्ट लोग, या ऐसे लोग जो उसकी पार्टी से नहीं थे, या डेमोक्रेट्स जो कंट्री में डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर चाहते थे। ठीक है, तो उसने क्या किया, ऑल द पीपल हु अपोज, जो भी हिटलर और उसकी पार्टी को अपोज करता था, उसके अगेंस्ट कॉन्स्पिरेसीज या प्लानिंग करते थे, दे वर अरेस्टेड। तो उसने क्या किया, ऐसी एक लिस्ट निकाली जिसमें वो 52 टाइप्स ऑफ कम्युनिटीज अनडिजायरेबल का मतलब होता है कंट्री में नहीं चाहता, अनडिजायरेबल, जिसको उसने अनडिजायरेबल डिक्लेयर कर दिया कंट्री में। उसने लिस्ट निकाली और उसकी लिस्ट में 52 कम्युनिटीज थी, या ऐसे रेशियल जो है वो आइडेंटिटी के लोग जिनको उसने अनडिजायरेबल डिक्लेयर किया, और इनमें सबसे नंबर वन पे कौन थे, ज्यूइश, जिनको वो जीसस क्राइस्ट का किलर जो है वो कहता था। ठीक है, और इस तरह से कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स में उसने क्या किया, जितने भी लोग थे 52 कम्युनिटीज, इनको उसने क्रिमिनल डिक्लेयर कर दी, और ऐसे क्रिमिनल्स को उसने कहाँ पे भेजा, कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स, जहां पे इनको डिटेन किया जाता था बिना किसी केस, बिना किसी ट्रायल के, देवर अरेस्टेड, जब चाहे पुलिस उनको अरेस्ट कर लेती थी, और अरेस्ट करने के बाद उनको वहां पे कैंप्स में रखा जाता था, और इन कैंप्स के आसपास इलेक्ट्रिफाइड वायर्स होती थी, तो ये कैंप्स को क्रॉस नहीं कर पाते थे, और यही रीजन था
इसके बाद धीरे धीरे लोगों ने हिटलर का जो रियल फेस था वो देखना शुरू, ठीक है। तो दैट वॉज ऑल अबाउट दीज पॉइंट्स, थ्री पॉइंट्स आई हैव डिस्कस, एंड टू नेक्स्ट वीक आई विल डिस्कस फर्दर सेम टॉपिक विद यू। क्लियर? एनी डाउट?